उमा शंकर जी हैं हमारे साथ। उमा शंकर जी, आपको क्या प्रॉब्लम थी, एक बार बता दीजिए। हमारे कमर की नस दबी हुई थी बहुत ज्यादा। हाँ हाँ। L1, L4, L5, S1 डिस्क तीनों के बल्ज। नीचे ब्लॉक हो गई थी नस। तो आपको ऑपरेशन बोला था? बिल्कुल, डॉक्टर ने ऑपरेशन बोला था हमको। अभी आपकी दूसरी विजिट है यहाँ पे? हाँ, नहीं, तीसरी है। तीसरी विजिट हाँ। है। अब आप बिल्कुल कैसे हैं? अब मैं बिल्कुल फिट हूँ इस समय। बिल्कुल फिट एंड जी, फाइन? बिल्कुल। कोई पेन आ रहा है? नहीं, अभी कुछ भी रेडिएटिंग पेन आ रहा नहीं। है? अभी आपकी जो सेकंड विजिट हुई थी वो 3 दिन चौथे दिन आप आए हैं, बिल्कुल, चौथे उस दिन। दौरान भी कोई पेन नहीं आया? नहीं। और आज भी कोई पेन नहीं है? हर तरीके से आपने झुक के, उठ के, बैठ के देख लिया? बिल्कुल चल के भी संतुष्ट है ट्रीटमेंट से? हाँ, बिल्कुल संतुष्ट है। ठीक ठीक, ओके, थैंक यू।